कि न हिंदू बनेंगे न मुसलमान बनेंगे, न हिंदू बनेंगे न मुसलमान बनेंगे, बनेंगे तो राम व रहमान बनेंगे। और जिस धरा पे जन्म लिया इसे चूमकर, जिस धरा पे जन्म लिया इसे चूमकर, सभी को जोड़ने वाला एक हिंदुस्तान बनेंगे, सभी को जोड़ने वाला एक हिंदुस्तान बनेंगे, सभी को जोड़ने वाला एक हिंदुस्तान बनेंगे। और पंक्तियां देखिएगा। अब दोस्तों, ओज का कवि हूँ, ओज में लिखता हूँ, ओज पे पढ़ता हूँ और जहां भी मंचों पे जाता हूँ ओज की ही रचनाओं के लिए जाना जाता हूँ। आइए एक वंदे मातरम पे छंद पढ़ता हूँ, और वंदे मातरम के विषय में भ्रांतियां फैली हैं, भाग भाग की लोग कहते हैं मेरा गीत है, उनका नहीं, इनको पढ़ना चाहिए, उनको नहीं पढ़ना चाहिए। मैं कहता हूँ ये देश का गीत है, सब पढ़ते हैं अपने अपने तरीके से और सभी को पढ़ना चाहिए। मैं कहता हूँ कोई जात मजहब की बात नहीं, सभी पढ़ते हैं। और कौमी एकता की बात वो भी मैं वंदे मातरम में करता हूँ, देखिएगा कौमी एकता आता है कि नहीं। जी जी जी, कि भारती पुकारती वह कहती है बार बार, कि भारती पुकारती वह कहती है बार बार, एक एक पुत्र मेरा बोले वंदे मातरम, और राग द्वेष धर्म जात भेदभाव छोड़ सब, और प्रेम रस रास का भोले वंदे मातरम, और राम व रहीम जहां बसते हो साथ साथ, वहां की पावन वायु बोले वंदे मातरम। और वो आंख मूंद देश का जो करते हो अपमान, और उन बंद चक्षुओं को खोले वंदे मातरम, उन बंद चक्षुओं को खोले वंदे मातरम, उन बंद चक्षुओं को खोले वंदे मातरम। कौमी एकता की बात कर रहा हूँ, एक चार पंक्तियां और सुनेगा। कि हिंदू और मुसलमान है समाज के स्तंभ दो, मैं सबकी बात कर रहा हूँ। हिंदू और मुसलमान है समाज के स्तंभ दो, इनकी शक्ति न कम आके होनी चाहिए। और इन पंक्तियों पर ध्यान दीजिएगा कि हिंदू और मुसलमान है समाज के स्तंभ दो, इनकी शक्ति न कम आके होनी चाहिए। और राम कृष्ण ईसा व मोहम्मद महान है, और इनसे सजी रास झांकी होनी चाहिए। और मानव रूपी भेड़िए जो घूमते हैं द्वार द्वार, अरे इन्हें तो सजाए मौत ना काफी होनी चाहिए। और समाज को तोड़ने का जो करते हैं कार्मिक, अरे उन्हें तो सरेआम फांसी होनी चाहिए, उन्हें तो सरेआम फांसी होनी चाहिए, उन्हें तो सरेआम फांसी होनी चाहिए, उन्हें तो सरेआम। और दोस्तों आइए पंक्तियां पढ़ता हूँ। वैसे तो समाज में वैसे तो समाज में कई प्रकार के मनुष्य होते हैं साथियों, लेकिन राष्ट्रीयता के हिसाब से हम देखें तो दो प्रकार के होते हैं। एक होते हैं जो अपने देश से मोहब्बत करते हैं, किसी जात धर्म मजहब की बात है, उन देशद्रोहियों के लिए बात कर रहा हूँ जो देश से गद्दारी किया करते हैं। एक होते हैं जो देश से प्रेम करते हैं, एक होते हैं जो देश से द्रोह करते हैं। दोनों को समर्पित पंक्तियां पढ़ता हूँ, सुनिएगा। कि देश प्रेम का प्रवाह, कि देश प्रेम का प्रवाह जिनकी रगों में बहे, उन राष्ट्र भक्तों को अशोक लाभ दीजिए। और देशद्रोह छोड़ जिनका और कोई कार्य नहीं, ऐसे देशद्रोहियों का शीश काट दीजिए। और गाली देते भारतीय को शर्म नहीं आती जिन्हें, जीभे उनकी खींच कर काट छाट दीजिए। और वंदनीय राष्ट्र मेरा, वंदनीय भूमि यहाँ, भारतीय की सेवा कर ऋण पाट दीजिए, भारतीय की सेवा कर ऋण पाट दीजिए, भारतीय की सेवा कर ऋण पाट दीजिए। आइए कश्मीर चलते हैं। कश्मीर जो समस्या है, आतंकवादी क्या कर रहे हैं आप सभी लोग देख रहे हैं, लेकिन वहां पर हमारे सुरक्षा बल ईंट का जवाब पत्थर से दे रहे हैं। लेकिन अभी भी और कुछ करने की आवश्यकता है। तो पंक्तियां पढ़ता हूं, सुनिएगा। कि शांत की बात अब उग्रवादियों से व्यर्थ, शांत की बात अब उग्रवादियों से व्यर्थ, बंधु निज हाथ में कृपाण को उठाइए। और पाक की सह पर जल रहा कश्मीर, और धैर्य को त्याग से और बाण को चलाइए। और पुत्र मां भारती के जाग अब जाओ सब, रही है पुकार मां समय न गवाइए। और शीश इनके काट काट भारती को सौंप बंधु, इन राष्ट्रद्रोहियों से देश को बचाइए, इन राष्ट्रद्रोहियों से देश को बचाइए, इन राष्ट्रद्रोहियों से देश को बचाइए, इन राष्ट्रद्रोहियों से देश को बचाइए। जी जी, अरे वाह जी, बहुत अच्छा जी।
अच्छा, बहुत अच्छा, बढ़िया, वाह। दोस्तों, प्रमोद जी, आप कह रहे थे कि केवल बैंक के मैनेजर, लेकिन कविता सुना आपने? आइए, एक बार तालियां आपकी होनी चाहिए। एक रचना मैं पढ़ता हूँ। मन कर रहा था कि कश्मीर से दूसरी रचना पढ़ूं, लेकिन मेरे कुछ साथियों का आग्रह है जी। कि मैंने एक रचना भी यहाँ मुगलिया गाजीपुर में पढ़ी थी, वही रचना आप जी। पढ़ें, तो मैं रचना पढ़ता हूँ, सुनिएगा। कहाँ हुआ था? यहाँ तक सम्मेलन हुआ था गुलरिया, कुछ मित्रों ने सुना था, वाह। तो आग्रह है कि वो रचना आप पढ़िए, मैं रचना पढ़ता हूँ। एक बार तालियां आप सबकी हो जाए। लोग कहते हैं कि हमारा देश, लोग क्या कहते हैं, हम भी कहते हैं, आप भी कहते हैं, महान है, वाह। महान था, महान है, महान रहेगा। लेकिन साहित्यकार के नाते, कब होने के नाते मेरे मन में प्रश्न पैदा होता है कि हमारे देश की वर्तमान स्थितियां ऐसी हैं और हम कहते हैं देश महान है, तब क्या प्रश्न उठते हैं, सुनिएगा। कि आए दिन देश की अपने गिरती जाती शान, आए दिन देश की अपने गिरती जाती शान, कैसे कह दे देश महान, कैसे कह दे देश महान। पंक्तियां सुनिएगा कि स्वयं भगवान जहां पर मानव बनकर आए थे, मर्यादा की ज्योति जलाकर पुरुषोत्तम कहलाए थे, जहां कृष्ण ने विदुर के घर सूखा साग चबाया था, जहां कृष्ण ने विदुर के घर सूखा साग चबाया था, दुशासन के क्रूर हाथ से बहन की लाज बचाया था, और दीनहीन मलिन मित्र को दौड़ के गले लगाया था, चरण पखारकर सुदामा के सिंहासन बैठाया था। पर आज मित्र मित्र के ले लेता है प्राण, कैसे कह दे देश महान, कैसे कह दे देश महान, कैसे कह दे देश महान। और आगे सुनिएगा कि आतंकियों ने जहां पर अपना जाल बिछाया है, और स्त्री बूढ़े बच्चों पर भी तरस करारा खाया है, और मां बहनों के मांग का सेतुन इन हत्यारों ने धो डाला, कितनी अभागिन माताओं के जिगर का टुकड़ा खो डाला, और कोई नहीं महफूज जहां पर आतंकी हत्यारों से, और भारत माता सिसक रही है इनके अत्याचारों से, भारत माता सिसक रही है इनके अत्याचारों से। जहां देश में आतंकवादी, जहां देश में आतंकवादी सोते चादर तान, कैसे कह दे देश महान, कैसे कह दे देश महान, कैसे कह दे देश महान। और सुनिएगा, व्यवस्था के ऊपर बंद पढ़ने जा रहा हूं। मेरे कई प्रधान बंधु बैठे हैं, कई अधिकारी लोग बैठे होंगे, लेकिन सरकारी विभाग की योजनाएं आती हैं और अपात्रों को मिलती है, पात्रों को नहीं मिल पाती। मैं शाखा में बैठे बैठे अवलोकन करता हूं, उसको मैंने अपनी कविता में स्थान दिया। देखिएगा कि मैं सत्य कह रहा हूं कि नहीं। सुनिएगा कि आए दिन देश की अपने गिरती जाती शान, कैसे कह दे देश महान। 20 बरस की युवती जहां पर वृद्धा पेंशन पाती है, 20 बरस की युवती जहां पर वृद्धा पेंशन पाती है, 80 बरस की बूढ़ी माता भूखी ही सो जाती है, 80 बरस की बूढ़ी माता भूखी ही सो जाती है। जहां सुहागने पैसों खातिर विधवा तक बन जाती है, कमीशन वाली बेटी पर सारी भेंटें चढ़ जाती है, और इंदिरा आवास उन्हें है मिलता, सरकारी आवास उन्हें है मिलता, शीश महल सब जिनके घर है, वो छत नसीब उनको कहाँ होती जो रात बिताते पुल पर है, छत नसीब उनको कहाँ होती जो रात बिताते पुल पर है। और गहरे कूप में गिर रहे सभी हम, पर नहीं किसी को भान, कैसे कहते देश महान, कैसे कहते देश महान। और सुनिएगा कि आतंकियों ने जहां पर अपना जाल बिछाया है। और सुनिएगा कि राजगुरु सुखदेव भगत ने जहां फांसी का फंदा चूमा था, इनकलाब की बोली पर जहां बच्चा बच्चा झूमा था, अरे आजाद की पिस्तौल हुई जहां स्वतंत्रता की दीवानी थी, अरे सबक सिखाती अंग्रेजों को झांसी वाली रानी थी। वीर हमीद मुस्तफाकुल्ला वो राम प्रसाद बलिदानी थे, और वीर सावरकर जहां राष्ट्र पाए काला पानी थे। पर देख दुर्दशा इन बलिदानों की, रोता वीर जवान, कैसे कह दे देश महान, कैसे कह दे देश महान, कैसे कह दे देश महान। लेकिन दोस्तों, ये देश महान था, महान है, महान रहेगा। मैंने कुछ कल्पना की है, तिवारी जी कुछ परिकल्पना है। अगर ऐसा हो जाए तो सच्चे अर्थों में मैं देश को महान कहूंगा। क्या? सुनिएगा कि मानो हर मजहब का जब गले लग जाएगा, मानो हर मजहब का जब गले लग जाएगा, राम का शीशा नानक हुआ मोहम्मद कहलाएगा, और मानवता का सेठ बनाकर प्रेम की धार बहाएगा, दानवता का कर नासिहा फिर धर्म ध्वजा फहराएगा। एक भी आतंकी न जब देश
और सुनिएगा कि बच्चा बच्चा देश के अपने वंदे मातरम गाएगा, बच्चा बच्चा देश के अपने वंदे मातरम गाएगा, चढ़कर दुश्मन के सीने पर जय हिंद लिख कर आएगा, बच्चा बच्चा देश के अपने वंदे मातरम गाएगा, चढ़कर दुश्मन के सीने पर जय हिंद लिख कर आएगा। अरे गरज उठेगा बच्चा बच्चा और उछाल कर जाएगी, अरे कांप उठेगी लेकिन धरती नहीं बना मिल पाएगी, घर घर की नारी जब रणचंडी बन जाएगी, और घुसकर दुश्मन के ही घर में उसको धूल चटाएगी। और दुनिया के हर कोने में होगा, दुनिया के हर कोने में होगा, जब जय जय हिंदुस्तान तब कहेंगे देश महान, तब कहेंगे देश महान, तब कहेंगे देश महान, तब कहेंगे देश महान। धन्यवाद। जय भारत, जय भारती, जय वंदे मातरम। हमारे आए हुए अतिथि कई सेशन उनको आप सुनिए, इसलिए मैं ज्यादा समय न लेकर अपना स्थान लेता हूँ। हमारे मेहमान कदमों को सुनिए।